وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. محترم حضرات و خواتین, اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ ہمارے دعویٰ جو ہماری جو ٹیم ہے جو دعویٰ میں کافی ان کی خدمات ہیں HGWC, ان کی طرف سے مختلف کتابیں لوگوں کے سامنے پیش کی جاتی ہیں جو بہت ہی علم دینے والی ہوتی ہیں. انہی کتابوں میں سے گزشتہ دنوں ہم نے ایک کتاب کو ختم کیا تھا, سنا تھا, پڑھا تھا. وہ تھی کہ وہ چند باتیں جو منہج سلف سے نہیں ہیں. اس کے بعد ہماری دوسری کتاب ہے جو شیخ صالح بن فوزان الفوزان, معالی شیخ ڈاکٹر صالح بن فوزان الفوزان, جو ممبر کبار علماء بورڈ رکن دائمی کمیٹی برائے افتاح مملکت سعودی عربیہ کے ہیں. ان کے لکھی ہوئی کتاب ہے در حقیقت. ان کے درسوں کے بعد جو سوالات ہوتے ہیں ان سوالات کے جوابات کو اس میں ان کے ایک شاگرد نے جمع کیا ہے, فضیلۃ الشیخ جمال بن فریحان الحارثی حفظہ اللہ, انہوں نے اس کو جمع کیا ہے اور اس کا ترجمہ اردو میں کیا ہے ابو عبداللہ عنایت اللہ بن حفیظ اللہ ثنابولی مدنی حفظہ اللہ. اللہ تعالیٰ ان کے علم و فضل میں اور برکت دے, اللہ تعالیٰ ان کے علم سے لوگوں کو فائدہ دیتا رہے, آمین. تو اس میں سے کچھ باتیں کل کے درس میں ہم نے پڑھا کہ اس کتاب میں ہے کیا, اس کتاب کی ضرورت کیوں پڑتی ہے. اس کتاب پر بہت سارے بڑے بڑے علماء نے تقریر لکھی ہے. تو اس میں ڈاکٹر وسیع اللہ محمد عباس مدنی حفظہ اللہ, ان کی یہ تقریر ہے. آج کے اس درس میں کچھ باتیں اس کو ہم پڑھیں گے کہ کتاب سے پہلے, جیسے پری فیس ہوتا ہے, کتاب سے پہلے کچھ باتیں اس کتاب کے تعلق سے کہی جاتی ہیں. ان میں سے کچھ باتیں کل کے درس میں ہم نے سنا, اسی سے متعلق کچھ باتیں آج کے اس درس میں میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں. خاص کر وہ باتیں جو شیخ وسیع اللہ عباس انہوں نے لکھی یا اس کے بعد مترجم نے لکھی کہ اس کتاب کی ضرورت کیا تھی, کیوں یہ کتاب رکھی گئی. تو شیخ وسیع اللہ عباس نے بہت ساری باتیں کل جو انہوں نے بتائی تھی میں نے آپ کے سامنے رکھی. خاص کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف منصورہ کے بارے میں بتایا تھا جو ہر زمانے میں کتاب و سنت پر قائم و دائم رہتی ہے, اور جب کبھی دین میں کچھ نئے نئے فتنے اٹھتے ہیں طائفہ منصورہ ان فتنوں کو کچلنے کی کوشش کرتی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی سعادت ہے جو اس جماعت کو حاصل ہوتی ہے. یہ طائفہ منصورہ یہ کس بات کی طرف دعوت دیتی ہے, یہ کس بات کی طرف بلاتی ہے؟ تو اسی بات کی طرف بلاتی ہے جس کی دعوت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو دی, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ائمہ کرام ابو حنیفہ رحمہ اللہ, امام مالک رحمہ اللہ, امام شافعی, امام احمد بن حنبل اور امام اوزاعی, ایسے بڑے بڑے ائمہ نے جس کی طرف دعوت دی وہی دعوت طائفہ منصورہ کی ہے. اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, کوئی نئی جماعت نہیں ہے کہ اسے لوگوں کو کنفیوز کیا جائے. جیسے بہت سارے لوگوں نے کہا کہ ایسی جماعتیں ہیں جو انگریزوں کے بعد آئیں, انگریزوں نے ان کو بنایا ہے. انگریزوں کو اتنی فرصت کا تھی جماعتیں بنانے کی, اتنی فرصت تو ان کو نہیں تھی. ہم لوگ جانتے ہیں کہ جزیرہ عرب جہاں سے اللہ کا دین نکلا, ساری دنیا میں پھیلا, پوری دنیا میں پہنچا, خصوصاً ارض حجاز, خاص کر مکہ اور مدینہ جو ہم سب کے پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر ہیں. مکہ جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے, مدینہ جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کیا. تو جو لوگ دیکھے ہیں تو دیکھے ہیں, جو لوگ نہیں دیکھے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی دکھا دے,
दुआ कीजिए। सुनने में बहुत ये लगता है, लेकिन जब आप अपने आँखों से देखेंगे तो उसका मज़ा कुछ और ही होगा। और वहाँ बस कर जो आए हैं, वहाँ के दिनों रात, वहाँ की जो यादें हैं, वो ज़िंदगी भर साथ रहती है। ठीक है, तो एक ज़माना ऐसा आया कि ये अर्द हिजाज अरब, मक्का और मदीना, वहाँ भी बिदअतें शुरू हो गईं, वहाँ भी बिदअतें शुरू हो गईं और मज़ारात बनने लगे, आस्थाने बनने लगे। बकीउल गरकद में अगर कोई जाता, जिसको आज जन्नतुल बकी कहते हैं, सलफ़ उलमा ने जन्नतुल बकी का लफ्ज़ बोलना पसंद नहीं किया है, बकीउल गरकद उस कब्रस्तान का नाम है। अगर उस ज़माने का बकीउल गरकद अगर देखते तो जगह जगह मज़ारात, जैसे आजकल मज़ारात कब्रस्तान के होते हैं, वैसे वो हालत थी। और उलमा लिखते हैं कि उस ज़माने में ऐसा था कि उन कब्रों के पास मुनाजात होती थी, इस्तिगाथा होता था, या वली, जैसे आजकल के मुशरिकीन अवलिया की कब्रों पर जाकर दुहाई देते हैं, दुहाई देते हैं। तो अब अरब में कोई ऐसी गवर्नमेंट नहीं थी, ऐसी हुकूमत नहीं थी, ऐसी सही इस्लामी हुकूमत नहीं थी जो उनको कंट्रोल कर सके। मक्के मदीने की हालत थी। यहाँ तक उलमा ने लिखा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कब्र शरीफ पर मोरछल चलते थे। मोरछल के माने वास्तव मज़ार पे हो हमारे, कहा कि ऐसी हालत हो गई थी। मुझे अच्छी तरह याद है जब मैं वहाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कब्र पर मैं जब खड़ता था, खड़े होता था, ड्यूटी हमारी वहाँ लगती थी, तो कई लोग आकर पूछते थे कि यहाँ के हुंडी कहाँ है। यहाँ दरगाहों में हुंडी में डाल डाल के आदत हो गई है, तो पूछते थे कि यहाँ हुंडी कहाँ है। तो अजीब, आज के ज़माने में अगर ये हालत अगर हम देखें तो उस ज़माने में क्या हालत होती थी। तो ऐसे होता था, यहाँ तक कहते हैं कि वो ज़माने के जो बद्दू होते थे उनके कुछ ऐसी आदत वहाँ होती थी, चोरी डाका। हज करने वाले भी अमन के साथ हज नहीं कर पाते थे, हज नहीं कर पाते थे, बल्कि आम रास्तों में कत्ल कर दिए जाते थे, लूट लिए जाते थे। सऊदी हुकूमत के आने से पहले मक्का और मदीने की ही हालत थी, ये हालत थी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सदियों के बाद इमाम मोहम्मद बिन सऊद, इमाम मोहम्मद बिन सऊद, सऊदिया उनके सऊद के बेटे जो हैं, इमाम मोहम्मद बिन सऊद और इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नजदी, इन दोनों को अल्लाह ताला ने इस शर्फ से नवाजा कि ये दोनों मिलकर एक किताब व सुन्नत पर कायम हुकूमत वहाँ कायम करें। एक जिनके हाथ में ताकत थी, पावर थी, और दूसरे वो थे जिनके हाथ में अल्लाह ने इल्म दिया था, शौक और जज्बा दिया था कि बिदातों को मिटाएं। वहाँ होने वाली, अगर आप देखेंगे कि उलमा ने लिखा है कि शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमहुल्लाह ने जिस मुआशरे में आंख खोला, जिस सोसाइटी में आपने देखा, जिस सोसाइटी को, वहाँ हर तरफ अजीब अजीब तरह की बिदातें थीं। शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमहुल्लाह के सामने दो ही बातें थीं, या तो आप उस मुआशरे में सरेंडर हो जाते, या तो उनके खिलाफ आप ऐलान जंग करते, बिदअतों के खिलाफ आप बोलते। तो शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमहुल्लाह ने कौन सी चीज़ पसंद किया? दूसरी चीज़ को पसंद किया, मुख्तलिफ खतूत लिखे, लोगों को लिखे कि सारी चीज़ें गलत हैं। तो कहते हैं कि आले सऊद और आले शेख के नाम के अफराद, जैसे अल्लाह तबारक व तआला ने इन लोगों को ताकत दिया, सल्तनत दी, तो लेकिन ये लोग हुकूमत में आते रहे लेकिन कमज़ोर होते रहे, जवाल पज़ीर होते रहे, ऐसी हालत होती रही। यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने आले सऊद, आल के माने ख़ानदान, फैमिली, सऊद के माने सऊद फैमिली, सऊद फैमिली में से शाह अब्दुल अज़ीज़ रहमहुल्लाह को बरपा किया। अब्दुल अज़ीज़ उनका नाम था, जिन्होंने उस ज़माने में जबकि पूरी मुस्लिम हुकूमतों और सियासतों ने हार मानकर जो मगरबी निज़ाम हुकूमत को इख्तियार कर रखा था, जो उस ज़माने का कौन सा था वो, जहाँ सारी दुनिया पर इन्होंने हुकूमत किया, इंडिया में भी अंग्रेज़ों ने हुकूमत किया,
तो आसपास के जो इस्लामी ममलकतें थी सब शिकस्त खा गए थे, बोला कि अब यही लोग चलाएंगे दुनिया। लेकिन शाह अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह ने ईमानी जुरात के साथ अपनी हुकूमत का ऐलान किया जो किताब व सुन्नत पर चलेगी, किताब व सुन्नत पर चलेगी, और लोगों के सामने आम ऐलान कर दिया कि मैं मक्के मुकर्रमा जा रहा हूँ। क्यों जा रहे हैं? शाह अब्दुल अजीज़ कहते हैं मैं मक्का मुकर्रमा जा रहा हूँ, वहाँ से जुल्म और ज़्यादती को ख़त्म करूँगा और अल्लाह की शरीयत का निफाज करूँगा, अल्लाह की शरीयत का निफाज करूँगा। कब्ज़ा करने तसल्लुत जमाने के लिए नहीं जा रहा हूँ, अल्लाह की शरीयत को नाफिज करने के लिए जा रहा हूँ। तो ये भी शाह अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह ने कहा कि आज के बाद इंशाअल्लाह वहाँ सिर्फ शरीयत ही का गलबा होगा, शरीयत ही चलेगी। और ऐसे ही हुआ सारे जज़ीरे अरब में आज तक भी, हाँ अल्हम्दुलिल्लाह आज तक भी दुनिया में शायद यही एक ऐसा मुल्क है जहाँ गैरुल्लाह को सजदा नहीं किया जाता, जहाँ मज़ारात नहीं हैं, जहाँ आस्ताने नहीं हैं। ये अल्लाह ताला का फ़ज़ल व करम है, अल्लाह ताला इस हुकूमत को कायम दायम रखे। और जहाँ से मुखालफात और बिदात का खातिमा हुआ, साथ साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शाह अब्दुल अज़ीज़ की ताईद और नुसरत फरमाई, किताब सुन्नत की तालीम और ताल्लुम और नशर व इशाअत के लिए अल्लाह ताला ने बड़े बड़े उलमा इस हुकूमत को अल्लाह ने अता फरमाए। सिर्फ गवर्नमेंट होती, उलमा नहीं होते तो ऐसा काम नहीं होता, लेकिन यहाँ दोनों मिले थे, एक गवर्नमेंट भी थी और साथ साथ उलमा भी थे। इमाम मोहम्मद बिन इब्राहिम, इमाम अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़ ऐसे अशख़ास, ऐसे अकाबिर उलमा थे जिन्होंने अफकार बातिला के ख़िलाफ़ काम किया। तो अल्लाह ताला ने इस उम्मत में बहुत सारे बड़े बड़े उलमा पैदा किए। इस्लाह उम्मत के लिए मुख्तलिफ दौर में मुख्तलिफ उलमा कोशिश करते रहते हैं। तो ये जो किताब हम पढ़ने जा रहे हैं, इस किताब का मकसद उम्मत की इस्लाह है। क्या है? पढ़ना नहीं पढ़ना, हम लोग पढ़ें तभी तो इस्लाह कर सकेंगे। तो इस किताब का जो टाइटल है अल अजवीबतुल मुफीदा अन असइलतिल मनाहिजिल जदीदा, ऐसे मुफीद फ़ायदा देने वाले जवाबात जो नए नए मनहज जो आज आए हैं उसके ताल्लुक से। तो शेख फौजान हफिज़हुल्लाह दर्स के बाद, जिनके दर्स में कई हज़ारों लोग बैठते थे, जो दर्स होता था उस दर्स के बाद जो सवालात होते थे उस सवालात को यहाँ इन्होंने पेश किया। ये किताब जो उर्दू में है 430 सफ़े है, एक अगर आप 4 दिन में 2 सफ़े पढ़ेंगे भी तो पता नहीं कब तक चले, तो लेकिन पढ़ेंगे सुनेंगे तो इसका फ़ायदा होगा। इसमें बहुत सारे सवालात का जवाबात है जो हमारे जहनों में कभी आते हैं, इसका जवाब हम नहीं हासिल कर पाते, लेकिन इंशाअल्लाह हम कोशिश करेंगे कि इसको अरबी ही से पढ़ें ताकि सही बात हमारे सामने ये हो। इस किताब का जो उर्दू तर्जुमा है वो जमात अहले हदीस के जो होनहार नौजवान हैं, आलिम हैं, फाजिल हैं, मदनी हैं, उन्होंने इनायतुल्लाह बिन हफीज़ुल्लाह सनाबुली ने किया है, और तर्जुमा भी बहुत फसीह और सलीस है। लेकिन देखते हैं इंशाअल्लाह जो भी जिससे भी हम बात समझा सकें, चाहे अरबी से हो चाहे उर्दू से भी हो, इंशाअल्लाह हम इसको पूरा करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हम सबको इस किताब से फ़ायदा उठाने की तौफीक दे, आमीन। सबसे पहली चीज़, ये जो नए नए जमातें, जो नए नए अफकार पैदा हुए हैं, क्यों पैदा हुए? आज अलग अलग लोग सोचते हैं, आपको नहीं मालूम है, हम लोग कई लोगों को देखते हैं अच्छे दाढ़ी कपड़े, हाँ तस्बीह हैं, वो लगता है कि हम लोग इनके सामने कुछ भी नहीं है, हाँ उनकी वो नमाज़ें, लंबी लंबी नमाज़ें, लेकिन उनको छेड़ो तो उनके ज़बान से ऐसे अल्फाज निकलेंगे, अल्लाह आप बस अल्लाह ताला से दुआ करते रह जाएंगे, अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने मुझे सही अकीदे वाला बनाया। कोई वहदतुल वजूद का कायल है, हाँ
कोई इस बात का कायल है कि अल्लाह हर जगह है? हाँ, कोई इस बात का कायल है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैब जानते थे? कोई इस बात का ख्याल है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल ही नहीं हुआ? अजीब अजीब लोग हैं, अजीब अजीब तर्ज के लोग हैं। ये अल्लाह ताला का फ़ज़ल व करम है कि अल्लाह ताला ने हमें सही इल्म अता फ़रमाया है। इसीलिए एक हदीस को इन्होंने नकल किया है, लम यबका मिन दुनिया इल्ला बलाउन व फितना। सुनन इब्ने माजा की हदीस है, दुनिया में बला और मुसीबत के सिवा कुछ बाकी नहीं रहा। दुनिया में क्या है? बला बोले तो ट्रायल्स, मुसीबत, और हर जगह आज मुसीबत है, कदम कदम पर लोग भी मुसीबत हैं। कितने लोग ऐसे हैं जो हमारे लिए मुसीबत हैं, वो मर जाए तो मुसीबत जाए, या हम मर जाए तो मुसीबत ख़त्म हो जाए। अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं, या अल्लाह जब तक दुनिया अमन में है हमें ज़िंदा रख। इदा अरादा बिकौमिन फितना, जब किसी कौम में फितने का अल्लाह तो इरादा करे तो उन फितने में हमें पड़ने से पहले हमें उठा ले, उस फितने में हमें मुबतला न कर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब दुनिया में फितने बाकी रह गए, बलाएँ बाकी रह गई। अल्लाह ताला ने, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी हदीसों में उन फितनों का जिक्र किया। वो फितने क्या हो सकते हैं? इख्तिलाफ़, उम्मत में इख्तिलाफ है, इफ्तिराक है, हाँ, और हिजबियत व ग्रोह बंदी है। हिजबियत के माने पार्टी, हमारी जमात अलग, तुम्हारी जमात अलग, हमारा जत्था अलग, तुम्हारा जत्था अलग। आप दूसरे स्टेटों में चले जाएंगे, एक जमात की अलग टोपी, दाढ़ी देख के पहचान लेंगे आप, अरे इनो वो जमात के, दाढ़ी में वो रहेगा, उनकी दाढ़ी खशखशी दाढ़ी रहेंगी, बड़ी दाढ़ी नहीं रहेंगी, बड़ी दाढ़ी वाले का मजाक करेंगे। मेरा भी लोग मजाक करते थे, इनो गाड़ी चलाए तो ऐसा दाढ़ी उड़ जाती, मेरी दाढ़ी उड़ी तो तुम्हारे पेट में कहीं दुखता, दाढ़ी मेरी ना उड़ती है तुम्हारे पेट में दर्द क्यों है? हाँ, तो दाढ़ी, शेर के भी बाल होते हैं। अब दाढ़ी तुम्हारी नहीं है तो हम समझेंगे कि आप क्या हैं, आप इधर हैं कि उधर हैं। बरकैफ, दाढ़ी का मजाक ये नहीं है, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। हाँ, लोग करते हैं लेकिन हम बर्दाश्त कर लेते हैं। कभी कहते हैं क्या ये कि एक साहब ने मुझे अपने ही लोगों से कहा कि आपकी दाढ़ी से मुझे तिरंगा लगता है। हाँ, अच्छी बात है, चलो अल्हम्दुलिल्लाह, हम उससे मोहब्बत करते हैं। तो कई को कहता है, हमें फ़ख्र है कि चलो हम इससे हमें अच्छा लगता है। तो जो चीज़ें इस्लामी शियार होते हैं उसका मजाक कभी भी नहीं करना चाहिए। अजान का मजाक है, दाढ़ी का मजाक है, कपड़ों का मजाक है। कोई टखनों से कपड़ा ऊपर पहन लेता है तो उसका भी मजाक, अरे क्या इतना ऊपर कपड़ा पहन लिए, अरे असफल काबैन का टखनों से नीचे कपड़ा जा देगा तो कहा कि फिन्नार, जहन्नम में जलाया जाएगा। तो बहरकैफ, ये जो फितनों का ज़माना है, इफ्तिराक का ज़माना है, और हवा परस्ती है, हवा माने नफसानी ख्वाहिशात। हाँ, जैसे कहा कि मेरा जिस्म मेरी ख्वाहिश, जैसे चाहे कपड़े पहनूं, नंगी रहूं या कपड़े पहनूं, आप कौन होते हैं बोलने वाले? माई बॉडी माई चॉइस, कहा कि जैसे आप, बोला कि ये चीज़ें गलत हैं। इस्लाम का एक उसूल है, आप जब लोगों में हैं, आप अपने घर में हैं कैसे भी रहिए, आप पर्दे में हैं कैसे भी रहिए, लेकिन जब बाहर आएंगे तो जो कपड़ा आदमी को पहनना है वैसे पहन के हम लोग आ सकते हैं। इसी तरह शुबहात के फितने हैं, लोगों को दुनिया भर के डाउट हैं, और सुन्नत बेजारी का फितना है। सुन्नत बेजारी का मतलब हम नहीं जानते कि सुन्नत क्या है, दाढ़ी सुन्नत है, कैसे खाने की सुन्नतें हैं, और लेटने की सुन्नतें हैं, कैसे सुन्नत के मुताबिक नमाज, सुन्नत के मुताबिक ये सारी चीज़ें। सुन्नत क्या है कोई ज़रूरी चीज़ नहीं है। उलमाए सू का फितना है। उलमा दो तरह के हैं, उलमाए रब्बानीन हैं, इसी तरह उलमाए सू भी होते हैं। उलमाए सू के माने बुरे उलमा, बुरा। लेकिन कुरान तो कहता है इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, अल्लाह ताला से सबसे ज़्यादा डरने वाले उलमा होते हैं। लेकिन उलमा अगर अपनी सफ़ बदल लें, उलमाए सू की सफ़ में चले जाएं, उलमाए रब्बानीन का ये छोड़ दें, तो तब मुश्किल बात हो जाती है। गुमराह पेशवा अगर जो लीडर हैं, जो लीड करने वाले हैं, वो गुमराह हो जाएं,
तो ये दाई हैं, क्या हैं ये लोग? हम लोग क्या हैं? हम लोग भी तो दाई हैं, हम लोग दावा करते हैं, दावा करने वाले क्या हैं? हदीस में आता है कि जहन्नम की तरफ बुलाने वाला भी दाई है, देखा आपने, वो भी दाई है, लेकिन किधर किधर का दाई है? जहन्नम का दाई है। ये दाइयाने जहन्नम हैं जो जहन्नम की तरफ बुलाते हैं। तो इसीलिए हर किसी बुलाने वाले की तरफ जल्दी से क्या नहीं करना चाहिए, भागना नहीं चाहिए, बल्कि देख लेना चाहिए कि ये क्या हैं, देख लेना चाहिए। तो ये फितने हैं जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वक्तन फवक्तन जिक्र किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस में कुछ फितनों का भी जिक्र किया। अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की एक हदीस है, कुन्ना कुउदन इंद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हम बैठे हुए थे। कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हम बैठे हुए थे, फ़ज़कर अल-फितन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारे फितनों का जिक्र किया, फ़अक्थर फ़ी ज़िक्रिहा हत्ता ज़करा फितनत अल-अहलास, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारे फितनों का जिक्र किया, उसमें से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहलास के फितने का जिक्र किया। कौन सा फितना? अहलास, अहलास। अहलास का माना क्या है? वेरी डार्क, बहुत सियाह, तारीक, और अब अचानक इस कमरे में लाइट बंद हो जाए, पूरा अंधेरा हो जाए, तो हम चाहेंगे कि एक दो मिनट के बाद क्या हो जाए, फिर लाइट आ जाए, अगर ना आए तो चलो एक घंटा तक ना आए। बोला कि ऐसा फितना बहुत तारीक हो, सियाह हो और तादेर बाकी रहने वाला, क्या हो वो? बहुत देर बाकी रहता हो। ये किसी ने पूछा, साहबा में से किसी ने पूछा, या रसूल अल्लाह ये अहलास का फितना क्या है? साहबा किराम जो बात समझ में नहीं आती थी पूछते थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये एक दूसरे से नफरत और अदावत, दुश्मनी के सबब एक दूसरे से भागने, एक दूसरे के साथ लोग नहीं बैठेंगे, अगर उन्होंने आए तो मैं नहीं आता, ऐसे बोलते हैं लोग, हाँ उन्होंने रहे तो मैं नहीं रहता, और माल व औलाद की तबाही, माल भी जाएगा औलाद भी जाएगा, और बर्बादी का जो फितना है ये अहलास है। उसके बाद ऐसा एक फितना आएगा, उसमें माल बर्बाद हो जाएगा, औलाद बर्बाद हो जाएंगे, लोगों में नफरतें, दुश्मनियाँ, अदावतें आ जाएंगी, हाँ जैसे लोग जाने वाले नसीहत कर देते, मैं मर गया तो उन्हें मेरा मुंह नहीं देखना, ऐसा बोल के जाता नहीं, हाँ ऐसे लोग हैं। उसके बाद एक और फितना आएगा, वो नेमत और खुशहाली का फितना, अल्लाह की बहुत सारी नेमतें आ जाएंगी, माल की फरावानी आ जाएगी, अगर आपको अल्लाह माल दे देता है तो वो भी फितना है, जितना माल अल्लाह ताला देगा उस हिसाब से आपको क्या करना पड़ेगा, अल्लाह ताला का शुक्राना भी अदा करना पड़ेगा, उसका हिसाब भी देना पड़ेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बाद कहा ये जो फितने हैं जो मेरे अहले बैत के एक शख्स के दोनों पैरों के नीचे से रोनुमा होगा, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ये फितना यहाँ से निकलेगा, उसका ख्याल होगा कि वो बिलफ़ैल मुझसे है हालांकि वो मुझसे नहीं होगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं, क्योंकि मेरे सच्चे अवलिया, मेरे सच्चे दोस्त व मुत्तकी हज़रात हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मेरे जो सच्चे दोस्त हैं वो कौन हैं? मुत्तकी लोग हैं। अला इन्ना औलियाई अल-मुत्तकून, जो भी मुत्तकी है वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दोस्त है। फिर आगे चलकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस फितने के बारे में कहा कि फिर उसके बाद लोग एक ऐसे शख्स के हाथ पर बैत कर लेंगे जिसकी मिसाल शाख नाजुक के आशियानी जैसे होगी, यानी वो बिल्कुल नाअहल होगा, नाअहल होगा। फिर उसके बाद बड़ा अजीम, संगीन और नहायत सियाह फितना रोनुमा होगा जो उस उम्मत के किसी भी फर्द को तमाचा रसीद किए बगैर न छोड़ेगा। उसके बाद एक ऐसा फितना आएगा कि हर शख्स को ये फितना लगेगा, कोई शख्स इससे नहीं बचेगा, यानी सब के सब इसकी जद में आ जाएंगे
और जब कहा जाएगा और जब कहा जाएगा कि फितना खत्म हुआ तो वो और ज्यादा भड़क उठेगा। देखा, इसीलिए कहते हैं फितने जब आते हैं तो सबसे पहले उलमा को मालूम होता। उलमा बोलते हैं नहीं ये फितना है, लोग जान नहीं पाते। फितना आकर जब जाता है तो लोगों को मालूम होता हाँ ये बड़ा फितना था जो आके चलेगा। लोग क्या करते हर नई आवाज पर लपक जाते, कौन की जरा अच्छा बोले फौरन क्या करते लोग। लेकिन जो उलमा होते हैं वो जल्दी जाते नहीं हैं, वो देखते हैं पहले ये क्या है, किसकी तरफ बुलाता है, क्या बोलना चाहता है, ये सारी बातें। ये देखिए इसमें कहते हैं उस वक्त आदमी सुबह को मोमिन होगा और शाम को काफिर हो जाएगा। ईमान की ऐसी हालत होगी सुबह में मोमिन है और शाम में क्या है काफिर हो जाएगा। यहां तक कि लोग दो खेमों में बट जाएंगे, दो टेंट होंगे, एक ईमान का टेंट होगा जिसमें कोई निफाक ना होगा, दूसरा निफाक का टेंट होगा जिसमें सरे से ईमान ना होगा। अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हमको ईमान वाले टेंट में रखे। जब तुम पर ऐसा वक्त आए तो उसी दिन या कल सुबह दज्जाल के निकलने का इंतजार करना। हाँ वो वक्त कौन सा होगा, दज्जाल के आने का वक्त होगा। तो इसीलिए यहाँ शेख लिखते हैं हदीस के आखिरी हिस्से पर गौर करें कि ऐसे अंदोहनाक फितने रोनुमा होंगे जिससे ईमान व अकीदा अकारत हो जाएगा। आज ऐसे फितने हैं नहीं हैं, हमारे साथ उठने बैठने वाले, हमारे साथ पढ़ने वाले, हमारे साथ वो लोग हमको क्या करते हैं, न एक दूसरे को सलाम करते हैं, न एक दूसरे के ताल्लुक से सजदे में भी शायद हमारे खिलाफ बुराई चाहते हैं। सजदा जिसमें आदमी अल्लाह ताला से दुआ करता है, अल्लाह से मुनाजात करता है, तो अल्लाह ताला से मैं अपने लिए पहले दुआ करूं कि अल्लाह इसी चीज़ों से मेरे दिल को पाक साफ रखे, दुनिया से उठा ले तो अल्लाह सुबहानहु व तआला सही अकीदे के साथ ईमान के साथ उठा ले। इसीलिए हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन, मैंने इससे पहले भी आपको कहा था हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन कौन है, साहिबु सिर रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो बहुत सारी भेद की बातें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको बताते थे। तो हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के वालिदे मोहतरम ही थे जो उहद की जंग में गलती से मुसलमानों के हाथों शहीद हो गए थे, नहीं यमान रज़ी अल्लाह अन्हु। हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कह रहे थे कि मेरे अब्बा हैं, लेकिन गिर्द आलूद फजा थी और चेहरे पर खूद लगे हुए थे, पहचान नहीं पाए सहाबे कराम, गलती से उनकी शहादत हो गई। ठीक है, तो यहाँ लिखते हैं उन्हीं की तरफ से हदीस है जिसमें वो कहते हैं अन हुज़ैफ़ा इब्न अल-यमान रज़ी अल्लाह अन क़ाला क़ुल्तु या रसूल अल्लाह हल बाद हादल खैर शर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी हमको इस्लाम की नेमत मिली है, आप हैं, कुरान मिला है, क्या इस नेमत के बाद भी बुराई है, क्या इसके बाद भी फिर बदलेगा जमाना। फरमाया फितना और शर और बुराई है, इसके बाद क्या होगा फितना। तो आप देखेंगे कि कैसे कैसे लोग जिन्होंने इस्लाम की खिदमत की शहीद किए गए कि नहीं किए गए। उमर रज़ी अल्लाह अन अमीरुल मोमिनीन, उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह अन शहीद मेहराब, फजर की नमाज पढ़ाते पढ़ाते शहीद हुए। अली इब्न अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन अमीरुल मोमिनीन, फजर की नमाज को जगाते जगाते क्या हुए, वो शहीद हुए। हजरत हसन रज़ी अल्लाह अन वो भी शहीद हुए। हाँ हुसैन वो भी शहीद हुए, और उसके बाद आपने देखा उस्मान ज़ुन्नूरैन जामिउल कुरान कामिलुल हया वल ईमान, अमीरुल मोमिनीन उस्मान इब्न अफ़ान रज़ी अल्लाह अन कुरान पढ़ते पढ़ते शहीद हुए। ज़ुबैर बिन अव्वाम रज़ी अल्लाह अन वो भी शहीद हुए। हाँ अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर वो भी शहीद हुए। कहा कि ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो जिन्होंने बड़ी बड़ी खिदमतें की लेकिन फितनों से वो भी शहीद किए गए। कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उन्होंने अब पूछा हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने
मैंने कहा, अल्लाह के रसूल, क्या उस शर के बाद भी कोई खैर है? पहले कहा कि अमन है, नेमत है, क्या इसके बाद कोई बुराई है? अल्लाह के नबी ने कहा कि हाँ, फितना है, बुराइयां हैं, शर है, क्या उसके बाद, बुराइयों के बाद फिर कोई खैर है? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अल्लाह की किताब का इल्म हासिल करो। फितनों से बचना चाहते हो तो क्या करो? अल्लाह की किताब का इल्म हासिल करो और उसकी तालीमात पर अमल करते रहो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात को 3 मरतबा दोहराते हैं, आप तालीम हासिल करेंगे, फितनों से दूर रहेंगे, फितनों से बच जाएंगे। मैंने कहा, अल्लाह के रसूल, क्या इस शर के बाद भी कोई खैर है? आपने फरमाया कि ज़ाहिरी अच्छाई में शर और बुराई पोशीदा होगी। कुछ लोग दिलों में शर व फसाद के बावजूद ख्वाहिश नफसानी की बुनियाद पर इकट्ठा होंगे। तो उसके बाद एक लंबी हदीस है, इंशाअल्लाह फिर कभी हम इसका तर्जुमा आपके सामने पेश करते हैं। आखिर में कुछ बातें इन्होंने लिखा कि सुबहान अल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह की पेशिन गोइयाँ की हैं कि क़ियामत के करीब, क़ियामत के करीब ये जो फितने आएंगे, इसमें दाइया ने जहन्नम का फितना भी होगा। इसलिए कि हमारी सारी किताब इसी को फोकस करती है। आज जो दाइया ने जहन्नम है, लोगों का अकीदा लूटते हैं, लोगों का अकीदा बिगाड़ते हैं, उन्हीं के ताल्लुक़ से हमारी इस किताब में ये किया गया है। ये कौन लोग हैं? दाइया ने जहन्नम है और उलमा व कायदा ने सू, यानी ऐसे उलमा सू हैं जो लोगों को बस ये वरगलाते हैं, लोगों के ईमान पर डाका डालते हैं, ख्वाहिशात नफसानी की बुनियाद पर जमातें और टोलियां बनाते हैं और इंसान को ऐसी हालत में सुझाई नहीं देता, समझ में नहीं आता कि किन के साथ जाए। इन्हों भी बड़ बुलाते हैं, उन्हों भी बुलाते हैं, किधर जाना आदमी को समझ में नहीं आता कि किधर जाए। ये दरअसल जहन्नम के दायान होंगे जिनमें से किसी से वाबस्ता होने की निस्बत तो बेहतर है कि आदमी ये हो जाए, इनके पीछे न जाए। तो बहुत सारी बातें इन्होंने बताई हैं और आखिर में उन्होंने बताया कि मेरे बाद कुछ ऐसे अइम्मा होंगे जो ना मेरी हिदायत से रहनुमाई लेंगे और ना मेरी सुन्नत को अपनाएंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस सही मुस्लिम की है जिसमें बहुत सारी बातें बताई गई हैं। और भी कुछ बातें हमारे साथ हैं जो इसके आखिरी मरहले से हैं, हमारे पास वक्त है, हो गया। तो इंशाअल्लाह कल इसको हम कंप्लीट करके किताब हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। किताब से पहले तो आपकी समझ में बात आ गई होगी कि ये किताब में जो अहम चीज़ जो बताई गई है वो क्या है। आप और हम गलत लोगों से, उनके अकायद और नज़रियात से कैसे बचें? हाँ, जब तक आप सही नहीं जानेंगे, गलत का फ़र्क आप महसूस नहीं करेंगे। तो सही हम जान चुके हैं, अकीदा सलफ़ क्या है हम लोग पढ़ चुके हैं, वो किन बातों पर मुश्तमिल है पढ़ चुके हैं। अब जो गलत हैं उनके ताल्लुक़ से हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। कल से हम वो किताब शुरू करेंगे और ये किताब दरअसल मुख्तलिफ़ सवालात के जवाबात हैं जो शेख़ मोहतरम से किए गए हैं। और ये जो तकारीस थी जो उलमा ने लिखी हैं, जो मैंने आपके सामने रखी, इंशाअल्लाह कल के दर्स में हम किताब का कुछ हिस्सा और ये कुछ आखिरी बातें इसकी हम लोग ख़त्म करेंगे। अल्लाह ताला मुझे और आपको सुन्नत पर चलाए रखे, ऐसे गुमराह कुन उलमा के गुमराही से अल्लाह ताला मुझे और आपको दूर रखे। अल्लाह ताला उलमाए रब्बानीन में हमारा शुमार फरमाए। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।